Hey guys, hi to all. Today I am here with a new video, and in this video you will be getting the notes of chapter We Are Not Afraid to Die If We All Are Together of 11th class Hornbill book. So this is the very first question. Notice these expressions in the text, infer their meaning from the context. So the very first expression is owning our seafaring skills. The answer of this very expression is honing our seafaring skill. This refers to the effort made by the author and his wife to perfect or sharpen their seafaring skills. Second one is ominous silence. Ominous silence here, it means that impending danger. And Maydale calls. Mayday calls means Mayday calls are radio telephonic words which signal aircrafts or ship stuck in a disastrous situation. And the next one is pinpricks in the vast oceans. The meaning of the word expression is pinpricks in the vast ocean means this is a phrase which expresses the search for two small islands in the vast oceans. And the last one is a tousled head. A tousled head, this refers to hair in disarray or disarranged hair of the author's son, Jonathan. Now, here we are on page number 18, and this is the understanding the text. The first question here is, list the steps taken by the captain to protect the ship when rough weather began, to check the flooding of the water in the ship. So ship ko protect karne ke liye captain ne kya kiya, jab weather jo hai wo bahut zyada rough jo hai uski shuruaat ho jati hai aur pani ka jo flooding ka jo check hai, matlab pani jo hai wo bahut zyada ship ke beech mein aa gaya, to flood ko check karne ke liye kya kiya gaya. So the first one answer jo hai, in order to protect the ship from rough weather, the captain decided to slow it down, so he dropped a storm. This is not JJB, this is jib, J-I-B, and lashed heavy mooring rope in a loop across the stern. Then they doubled, fettened everything and bent through their life raft drill. Agar aapne ye chapter padha hai to aapne स्ट्रक्चर या फिर पिक्चर जो है वो भी देखा होगा कि शिप जो है वो किस तरह से उसके पार्ट्स जो क्या होते हैं वो कहाँ कहाँ पे कौन कौन से पार्ट से असेंबल किया होता है. तो आपको पता होगा जिप कैसे होता है, स्टर्न किसको बोलते हैं, है ना. तो अगर आपको नहीं पता तो फिर मैं आपको एक पिक्चर जो है वो इस वीडियो के बाद या फिर इस वीडियो के अंदर आपको एक पिक्चर जो है वो दिखा दूँगी जिसमें डिफरेंट पार्ट्स ऑफ जो शिप हैं वो आपको पता चल जाएंगे. सो द सेकेंड वन्स आंसर इज टू चेक द फ्लडिंग ऑफ वाटर इन द शिप. ही पुट वाटर प्रूफ हैच कवर्स अक्रॉस द गेपिंग होल्स विच डाइवर्टेड द वाटर टू द साइड. व्हेन द टू हैंड्स पंप ब्लॉक्ड एन इलेक्ट्रिक पंप शॉर्ट सर्किटेड, ही फाउंड अनदर इलेक्ट्रिक पंप, कनेक्टेड इट टू एन आउट पाइप एंड स्टार्टेड इट. तो पानी का जो फ्लड जो है उसको बाहर निकालने के लिए वो वाटरप्रूफ हैच जो हैं के कवर्स को यूज़ करते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्क्राइब द मेंटल कंडीशन ऑफ द वॉयेजर्स ऑन 4 and 5 January. सो यहाँ पे आपने उनका मेंटल कंडीशन बताना है कि हाउ इफ़ दे वर फेयर स्ट्राइकन और दे वर डूइंग देयर एफर्ट्स टू सेव देयर लाइफ्स. सो यहाँ पे इसका आंसर है, ऑन जनवरी 4 and 5 द वॉयेजर्स फेल्ट रिलीव्ड आफ्टर रिग्रेस प्रैक्टिस ऑफ कंटिन्यूस पंपिंग. दे हैड देयर फर्स्ट मील इन ऑलमोस्ट 2 days. देयर रेस्पाइट वॉज शॉर्ट लाइफ्ड एंड दे फेस डेंजरस सिचुएशन ऑन जनवरी 5. फियर ऑफ डेथ, दिस इज नॉट डे दिस इज डेथ, लूम्ड लार्ज. दे वर अंडर ग्रेट मेंटल स्ट्रेस. ओके, तो ये क्वेश्चन आपको पता ही है कि उनका जो कंडीशन था इट वाज लाइक दे वर डूइंग एफर्ट्स टू सेव देयर लाइफ्स एंड बड़े सारे रिग्रेस एफर्ट्स करने के बाद, प्रैक्टिस करने के बाद, कंटिन्यूसली पंपिंग करने के बाद दे वर एबल टू गेट रिलीव्ड
और उसके बाद उन्होंने अपना जो खाना है, ऑलमोस्ट 2 दिन के बाद उन्होंने अपना खाना जो है वो खाया। और बहुत ज़्यादा डेंजरस सिचुएशन थी जनवरी 5 को, और उनको डेथ का जो है फियर था। उसके साथ वो ग्रेटली मेंटली स्ट्रेस्ड थे। सो यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन जो है, डिस्क्राइब द शिफ्ट्स इन द नरेशन ऑफ द इवेंट्स एज इंडिकेटेड इन द 3 sections ऑफ द टेक्स्ट, गिव अ सब टाइटल टू ईच सेक्शन। तो आपने यहाँ पे शिफ्ट्स जो है वो बतानी है कि जो स्टोरी जो है उसमें इवेंट्स नरेट हुए हैं जो इंडिकेट करते हैं 3 sections को, मतलब 3 parts में ये स्टोरी जो है वो डिवाइडेड है। आपने इनके सब टाइटल्स जो है हर सेक्शन में देने हैं। तो फर्स्ट सेक्शन जो है, फर्स्ट सेक्शन ओपन्स ऑन अ चेयरफुल नोट दैट नरेटर एंड हिज फैमिली आर ऑल सेट फॉर देयर अल्टीमेट ड्रीम टू टेक अप एंड अराउंड द वर्ल्ड वॉयज लाइक कैप्टन जेम्स कुक डिड। दे हैव परफेक्टेड their seafaring skills, they begin the voyage, and despite of the bad weather they celebrate Christmas on the wave walker. So यहाँ पर first section जो है उसमें आपने ये पढ़ा कि first section जो है वो जब open होता है they were very happy, they were feeling joyous, क्योंकि वो जा रहे थे wave walker को लेके। wave walker जो है वो ship का नाम है। narrator और उसकी family जो है वो ultimate dream अपना पूरा करने वाले थे। एक्चुअली वो पूरे वर्ल्ड का जो है वो एक चक्कर लगाना चाहते थे, जैसे कैप्टन जेम्स कुक ने किया था। और इसी वजह से उन्होंने काफ़ी टाइम लगा के अपनी सी फेयरिंग स्किल्स जो है वो परफेक्ट कर ली थी। तो उसके बाद जो है उनकी जो जर्नी है बैड वेदर के डिस्पाइट भी, वो स्टार्ट करते हैं क्रिसमस जो है वो सेलिब्रेट करने के लिए। वो वेक वॉकर पर अपनी जर्नी को स्टार्ट कर चुके होते हैं। सेकेंड सेक्शन जो है, दिस पार्ट ऑफ नरेशन कवर द हैज़ार्ड्स फेस्ड बाय द वॉयेजर्स। देयर इज़ अ शिफ्ट इन द नरेशन फ्रॉम चेयरफुल टू इंटेंस। दे फाइंड देमसेल्फ इन एन एक्सट्रीमली फेटल एंड डिसास्ट्रस सिचुएशन। अ ह्यूज वेव हिट्स देयर बोट एंड द नरेटर इज थ्रोन ओवरबोर्ड। डिस्पाइट गेटिंग इंजर्ड ही मेंटेन्स हिज कंपोजर एंड अप्लाइज एवरी पॉसिबल वे टू टैकल द क्रिटिकल सिचुएशन। They managed to pump out maximum amount of water out of the boat in about 36 hours. But as they continue to face bad weather condition, the narrator loses hope. The children remains fearless, courageous and optimistic throughout. So second section जो है ये वाला part जो है ये narrate करता है कि इस part के बीच में वो काफ़ी hazards जो है conditions जो है वो face करते हैं। चेयरफुल पहले वाले पार्ट में होते हैं, इस पार्ट में वो इंटेंस होते हैं, मतलब सैड होते हैं या डीपली डिस्टर्ब्ड होते हैं। और इसके बाद वो बहुत ज़्यादा डर भी चुके होते हैं, क्योंकि उनकी जो वेव वॉकर है, उनका जो शिप है, वो एक बहुत बड़े से वेव के साथ जब टकरा जाता है तो जो नरेटर है वो ओवरबोर्ड जो है वो वहाँ पर जाके गिरता है। और इंजरीज होने के बावजूद भी वो ट्राई करता है अपने कंपोजर को कि वो हर एक तरीके से पॉसिबल करे कि वो जो ये क्रिटिकल सिचुएशन है इसको टैकल कर सके। और दे मैनेज, मतलब ये दे ट्राई टू पंप आउट मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर आउट ऑफ द बोट 36 आवर्स के बीच में। वो बहुत सारा पानी जो है वो बोट से बाहर निकालते हैं। बट उसके बाद जैसे वो कंटिन्यू करते हैं तो बैड वेदर जो है, कंडीशन जो है, ये उनकी आशाएं जो है, उनके होप्स जो है, उनको कम कर देता है। लेकिन जो चिल्ड्रन हैं नरेटर के बच्चे हैं, वो फेयरलेस दिखाए हैं, वो करेजियस है, और उनका जो मतलब दे आर होपफुल कि वो ठीक रहेंगे, उनके साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा। दे आर ऑप्टिमिस्टिक थ्रू आउट देयर जर्नी। And last but not the least is third section. The children provide moral support to the narrator and continues with his efforts. Under the captaincy of the narrator, they manage to reach Ale Amsterdam. The narrator proves his seamanship and receives the title of the best daddy and best captain from his children. तो थर्ड सेक्शन जो है ये हमें मॉरल सपोर्ट प्रोवाइड करती है, उनको इमोशनल दिखाती है कि नरेटर कैसे कंटिन्यू करता है उसके एफर्ट्स को अपनी कैप्टेंसी के अंडर। मतलब अब वो कैप्टन है तो कैप्टेंसी के बीच में
वो किस तरह से मैनेज करता है कि वो एमस्टरडैम उनको पहुंचा दे। और नरेटर जो है वो यहाँ पे सीमैनशिप जो है वो प्रूव करता है, और ये रिसीव करता है अपने बच्चों से, एक टाइटल रिसीव करता है कि ही वॉज़ द बेस्ट डैडी एंड ही इज़ द बेस्ट कैप्टन। तो दिस वॉज द ह्यूज यू कैन से लव इमेंस फीलिंग्स आर कंसर्नड ऑफ देयर चिल्ड्रन फॉर देयर कैप्टन डैडी। द अबव थ्री सेक्शन कैन बी सब टाइटल्ड एज फॉलो। द फर्स्ट सेक्शन जो है अराउंड द वर्ल्ड वयाज बिगेंस, एंड द सेकेंड सेक्शन द अटैक ऑफ द बिग बेब, द थर्ड सेक्शन अल्टीमेट विक्ट्री। आप इसको जैसे पैराग्राफ वाइज लिख रहे हो, आप इसको स्टार्टिंग में भी लिख सकते हो कि जो फर्स्ट सेक्शन है इसका नाम हम राउंड द वेव, राउंड द वर्ल्ड वयाज बिगेंस ऐसे लिख सकते हैं। सेकेंड में हम लिख सकते हैं कि कैसे बड़ी सी वेव जो आती है वो उसके ऊपर अटैक करती है, और थर्ड सेक्शन जो है वो अल्टीमेट उनकी विक्ट्री हो जाती है और दे आर वेरी हैप्पी इन द एंडिंग। नाउ दिस इज़ द टॉकिंग अबाउट द टेक्स्ट। इसके अंडर फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डिफरेंस डिड यू नोटिस बिटवीन द रिएक्शन ऑफ द एडल्ट्स एंड द चिल्ड्रन व्हेन फेस्ड विद डेंजर। आपको क्या चीज़ नोटिस होती है कि बच्चों के बीच में और एडल्ट्स के बीच में जब डेंजर जो है उनके ऊपर आता है, जब खतरा उनके ऊपर आता है, तो उनके जो एक्सप्रेशन है या उनके जो रिएक्शन है एडल्ट्स और बच्चों के, वो कैसे डिफरेंट होते हैं ये बताना है। सो इसका आंसर है, देयर वॉज लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन वे इन विच द एडल्ट एंड चिल्ड्रन रिएक्टेड व्हेन फेस्ड डेंजर। द एडल्ट लूज होप एंड वेट फॉर देयर एंड विद अ हैवी हार्ट। एट दिस पॉइंट दे आर मोटिवेटेड बाय द चिल्ड्रन। द चिल्ड्रन ऑफर मॉरल सपोर्ट टू द एडल्ट। दे डिस्प्ले मेच्योरिटी एंड टॉलरेंस। जोनाथन एक्सप्रेसेस हिज फेयरलेसनेस एंड कोरेज व्हेन ही सेज दैट दे आर नॉट अफ्रेड ऑफ डाइंग इफ दे ऑल कैन बी टुगेदर। Sue expresses her love and gratitude for her parents by making a greeting card, and she is strong enough to not let her parents know about her serious injuries. She did not want to bother her parents in the times of crisis. तो यहाँ पे हमने देखा कि बच्चों के बीच में और एडल्ट्स के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं। जब वो डेंजर को फेस करते हैं, एडल्ट्स जो हैं उनके अंदर होपलेसनेस आ जाती है, एक्चुअली वो वेट कर रहे होते हैं कि कब वेव वॉकर जो है ये डूब जाएगा और वो सारे के सारे यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे। और इसी पॉइंट ऑफ टाइम के बीच में हमें बच्चे जो हैं वो मोटिवेटेड दिखते हैं, और वो बाकियों को भी मोटिवेट करते हैं अपने कैरेक्टर से। जैसे कि वो बच्चे जो हैं वो उनको मॉरली सपोर्ट करते हैं कि उनको कुछ भी नहीं होगा, कैप्टन जो है उनके पापा है, तो मतलब दे बिलीव इन देयर डैडी। और उसके बाद वो डिस्प्ले करते हैं मैच्योरिटी, टॉलरेंस, ये सब कुछ जो है ये बच्चों की क्वालिटीज़ बताई हैं। जोनाथन जो उनका बेटा है वो एक्सप्रेस करता है फेयरलेसनेस, वो डरता नहीं है, और वो करेजियस बताया है, उसके अंदर बहुत हौसला है। जब वो ये कहता है कि अगर वो इकट्ठे हैं तो उनको कोई डर नहीं है, किसी बात की चिंता नहीं है या मरने का कोई डर नहीं है, तो स्यू जो है उनकी बेटी वो अपना जो लव है या ग्रैटिट्यूड है उसके पेरेंट्स के लिए वो कैसे शो करती है, ग्रीटिंग कार्ड बनाती है, और वो बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई है, क्योंकि वो अपने पेरेंट्स को ये बात जो है ये पता नहीं चलने देती कि उसको कितनी सीरियस जो है वो इंजरीज हुई हैं, क्योंकि वो अपने पापा मम्मा को इस टाइम ऑफ क्राइसिस में या इस डिस्टर्ब टाइम में और ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी और परेशान नहीं करना चाहती थी। सो दिस वॉज द डिफरेंस बिटवीन द टू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ डज द स्टोरी सुजेस्ट दैट ऑप्टिमिज्म हेल्प टू एंड्योर द डायरेस्ट स्ट्रेस। अब हमें ये बताना है कि इस स्टोरी से कैसे सुजेस्ट, मतलब हमें सुजेशन कैसे मिलती है कि जो ऑप्टिमिज्म है, जो बिलीव इन गॉड है या बिलीव इन पॉजिटिविटी है, वो कैसे मतलब एंड्योर करता है कि जो हमारा डायर स्ट्रेस होता है, डायरेस्ट स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो वो कैसे हम कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पे आंसर है, ऑप्टिमिज्म इज़ अ डिटर्मिनेशन टू ओवरकम डिफ़िकल्टीज़। इट रेजेस वन स्पिरिट्स एंड हेल्प वन ओवरकम स्ट्रेस एंड डिफ़िकल्टी विद ईज। द स्टोरी डिस्प्लेज करेज एंड ऑप्टिमिज्म थ्रू आउट। सर्वाइवल हैपन्स ओनली वेन बिकॉज ऑफ द ऑप्टिमिस्टिक स्ट्रगल दैट द फैमिली कैरीज ऑन विद। द लेवल ऑफ परसिवरेंस इन ऑथर राइजेस व्हेन जोनाथन से वी आर नॉट अफ्रेड ऑफ डाइंग इफ वी कैन ऑल बी टुगेदर। बिसाइड्स द कैरिकेचर ऑफ हिम एंड मैरी ड्रॉन बाय स्यू
helps his determination and optimism to grow manifold. The positive outlook of the children infuses positivity in the narrator. He rigorously calculates their position and finally asks Larry to steer a course of 185 degrees. Though he had lost all hope by then, he did not show it and optimistically told Larry that they would support the island by about 5 p.m. Fortunately, their struggle and optimism pays off and they manage to find Amsterdam by evening. सो यहाँ पे ये बताया है कि किस तरह से वो पॉजिटिविटी के कारण अपनी प्रॉब्लम्स को, अपनी डिफ़िकल्टीज को ओवरकम करते हैं और दे वर वेरी डिटर्मिंड, वो पक्का इरादा करके बैठे होते हैं. इट रेजेज वन स्पिरिट एंड हेल्प वन ओवरकम स्ट्रेस. यही चीज़ जो है वो हमारी स्पिरिट को क्या करती है, रेज करती है और हेल्प करती है कि हम अपनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन को, अपने स्ट्रेस को, अपने डिसअपॉइंटमेंट्स को ओवरकम कर सकें. ये स्टोरी जो है ये हमें करेज और ऑप्टिमिज्म जो है यही पूरे जो टाइम डिस्प्ले करते जाती है और यही बताती है कि ऑप्टिमिस्टिक स्ट्रगल जो होता है उसकी वजह से फैमिली जो है वो कैरी ऑन कर पाती है. उसके बाद हमने लेवल ऑफ परसिवियरेंस की बात की कि जो लेवल ऑफ परसिवियरेंस है, थॉट प्रोसेस जो है हमारा, हम जब पढ़ते हैं कि जोनाथन जो उनका बेटा है वो ये बात बोलता है कि हम मरने से नहीं डरते अगर हम सारे इकट्ठे हैं तो ये जो चीज़ें हैं ये हम सारे जो हैं चैप्टर पढ़ने के बाद ये समझ सकते हैं कि कितनी डिटर्मिनेशन होगी या कितना ऑप्टिमिस्टिक उसका वे ऑफ थिंकिंग होगा, कि वो कितना पॉजिटिव वे से हर चीज़ को मतलब पॉजिटिवली ले रहा है कि उसके फादर जो है वो कैप्टन है तो वो उनको कुछ होने नहीं देंगे. या फिर जैसे स्यू के बारे में हमने पढ़ा कि स्यू को कितनी ज़्यादा चोट आई थी उसके हेड पर, लेकिन शी वॉज़ नॉट मतलब शी वॉज एबल टू टेल टू हर पेरेंट्स, लेकिन उसने अपने पेरेंट्स को ऐसा कुछ भी नहीं बताया बिकॉज शी डिडेंट वॉन्ट टू बॉदर हर पेरेंट्स इन दैट टाइम ऑफ क्राइसिस. सो हेयर वी गॉट ईच एंड एवरी थिंग कि ये लोग जो थे इनका जो स्ट्रगल था, इनका जो ऑप्टिमिस्टिक वे था, उन्होंने ही इनको पे ऑफ किया और कैसे इन्होंने मैनेज किया कि ये एमस्टरडैम जो है वहाँ पर पहुँच जाएँ इवनिंग तक. Question number 3 is, what lesson do we learn from such hazardous experience when we are face to face with death? तो क्या lesson जो है हम सीखते हैं जब हम भी कोई ऐसी hazardous experiences करते हैं और जब हम मतलब death के रूबरू होते हैं या हम उसको देख सकते हैं कि अब तो हम ख़त्म होने वाले हैं या कुछ ऐसा होने वाला है. तो ऐसा जो है इसमें इसका आंसर है, such experiences teach us the potential that courage, perseverance and tolerance hold. It explains how one must react in the direst of the situations. It teaches us that one must never lose hope and try to find reasons to stay positive in the face of adversity. In such situation, one must try his or her best to remain calm and composed and understand the power of unity and teamwork. Moreover, the importance of common sense, putting continuous efforts to overcome the catastrophe and the significance of being extra cautious and careful and learned from such hazardous experience. तो यहाँ पर हमने बात की कि ऐसे जो एक्सपीरियंस होते हैं वो हमें सिखाते हैं, वो हमें पढ़ाते हैं कि पोटेंशियल जो है वो क्या होता है, करेज जो है वो किसको बोलते हैं, परसिवियरेंस को हम कैसे मतलब देख सकते हैं और टॉलरेंस जो है वो कैसे मतलब ये सब चीज़ें हम होल्ड कर सकते हैं. अगर हमें सब कुछ है, लाइक हम पेशेंस रखते हैं, हम करेज रखते हैं, हम एक्सप्रेस कर सकते हैं अपने आप को, हम टॉलरेट करते हैं, परसिवियरेंस जो है वो हमारे बीच में, और कंटिन्यूसली अगर हम एफर्ट्स करें तो हम क्या कर सकते हैं, हम हर चीज़ को फेस कर सकते हैं अपनी लाइफ में. और ये जो चीज़ है वो हमें सिखाती है या एक्सप्लेन करती है कि कैसे एक इंसान को डायरेस्ट सिचुएशन में, जब उसकी सिचुएशंस ख़राब होती है, वो कैसे उस पर रिएक्ट कर सकता है. ये चीज़ें हमें ये सिखाती हैं कि एक इंसान को कभी भी उसके होप्स जो है वो ख़त्म नहीं करने चाहिए और हमेशा उसको रीज़न जो है वो फाइंड आउट करने चाहिए ताकि वो हमेशा पॉजिटिव स्टे कर सके. और इसके बाद ऐसी सिचुएशन के बीच में हमेशा अपना बेस्ट देने की कोशिश करनी चाहिए बाय रिमेनिंग काम, चुप रह के, कंपोज्ड फील करके, अंडरस्टैंड करना चाहिए कि हमारे बीच में पावर है, पावर ऑफ यूनिटी का क्या वैल्यू है, टीम वर्क क्यों इम्पॉर्टेंट है. मोर ओवर जो इम्पॉर्टेंस है कॉमन सेंस की, उसके बीच में हम ये बात कर सकते हैं कि कॉन्टीन्यूसली अगर हम एफर्ट अपने पुट कर रहे हैं तो
तो कितनी भी कैटास्ट्रॉफिक कंडीशंस होंगी उसमें हम एक्स्ट्रा कॉशियस होके केयरफुल होके कुछ ना कुछ जो है वो गेन करते हैं उन हैजार्डियस एक्सपीरियंसेस से। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई डू यू थिंक पीपल अंडरटेक सच एडवेंचरस एक्सपीडिशन इन स्पाइट ऑफ द रिस्क इन्वॉल्व्ड। अब हमने ये बताना है कि लोग ऐसी एडवेंचरस एक्सपीडिशन मतलब ऐसी यात्राओं के ऊपर या ऐसी ट्रिप्स के ऊपर क्यों चले जाते हैं जबकि उनको पता होता है कि ये चीज़ें रिस्की है हमारे लिए। तो इसका आंसर है द स्पिरिट टू एक्सपीरियंस यूनिक एलिमेंट ऑफ नेचर अनडॉन्टेड पैशन एंड विलिंगनेस टू एक्सेप्ट चैलेंजेस ड्राइव पीपल टू टेक अप एडवेंचरस एक्सपीडिशन। द पीपल हु इन्वॉल्व देमसेल्व इन सच एक्टिविटीज़ आर वेरी वेल अवेयर ऑफ द रिस्क इन्वॉल्व इन देम बट ड्यू टू देयर पैशन एंड एंथुसियाज्म टू डू समथिंग यूनिक एंड ग्रेट दे विलिंगली एक्सेप्ट सच चैलेंजेस। Also, their desire to be in the lap of nature and experience its beauty pushes them to such expeditions. अब आपने पढ़ा होगा कि individual differences जो होते हैं, there are always there. ठीक है, twins जो होते हैं उनके बीच में भी individual differences होते हैं। कोई लोग होते हैं जो बड़े ज़्यादा adventurous होते हैं उनकी life में, है ना, तो कोई लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल भी adventurous नहीं होते। अब जो adventurous होते हैं हम उनको कहीं पे भी फोर वॉल्स के अंदर कंट्रोल करके नहीं रख सकते बिकॉज दे वांट टू गेट नॉलेज ऑफ नेचर बिकॉज ऑफ देयर पैशन और एंथुसियाज्म की वजह से। वो अपने कुछ काम अलग करना चाहते हैं, कुछ क्रिएट करना चाहते हैं और वो बाकियों को देख के उनके फुटस्टेप्स पे चलते हैं। यहाँ पे जैसे आपने कैप्टन जेम्स कुक के बारे में पढ़ा तो नरेटर जो है अपनी वाइफ को लेके चाहता है कि मैं भी ऐसी ही कोई एक्सपीडिशन पे जाऊं या फिर ऐसे कोई वॉयज पे जाऊं। तो यहाँ पे वो वर्ल्ड अराउंड जो है वो घूमने के लिए निकल पड़ता है आफ्टर हॉनिंग हिज सी फेयरिंग स्किल्स। तो यहाँ पे यही चीज़ जो है हम डिस्कस कर सकते हैं कि कुछ लोग होते हैं जो अपने आप को दुनिया से अलग मानते हैं इसलिए वो रिस्क लेने में चैलेंज लेने में वो अच्छा फील करते हैं। वो ऑप्टिमिस्टिक होते हैं क्योंकि उनको लगता है कि दे वॉन्ट टू मेक द हिस्ट्री। तो इसलिए वो कुछ यूनिक करना चाहते हैं, कुछ अलग करना चाहते हैं ताकि बाद में जो है उनको देख के भी कोई एंथुसियास्टिक फील करे। सो दिस इज़ व्हाट यू कैन राइट योर ओन आंसर, योर मॉडल आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। नाउ थिंकिंग अबाउट लैंग्वेज, वी हैव कम अक्रॉस वर्ड लाइक गेल एंड स्टॉर्म इन द अकाउंट। वी देर आर टू मोर वर्ड्स फॉर स्टॉर्म, टाइफून एंड साइक्लोन। हाउ मेनी वर्ड डज योर लैंग्वेज हैव फॉर स्टॉर्म। इन हिंदी स्टॉर्म इज़ नाउन एज आंधी। अब हिंदी में तूफ़ान की बात की जाए तो उसको आंधी बोलते हैं, तूफ़ान या ये वाला वर्ड तो मैंने सुना नहीं है बट स्टिल अंधड़ करके कुछ वर्ड है। आप तूफ़ान लिख सकते हो, आंधी लिख सकते हो। ठीक है, तो नेक्स्ट जो है डिफरेंट टर्म्स काइंड्स वेसल्स यार्ड बोट कैनो शिप स्टीमर शेनू शेनर। थिंक ऑफ सिमिलर टर्म इन योर लैंग्वेज। अब अपने बोट के नाम बताने हैं तो हिंदी में आपके पता है नाव होता है, नौका होता है, जहाज, किश्ती, ये सब वर्ड जो है ये हिंदी में बोले जाते हैं। लाइक कैटामरन इज़ अ काइंड ऑफ बोट। डू यू नो विच इंडियन लैंग्वेज दिस वर्ड इज़ डिराइव फ्रॉम। आपको पता है ये इंडियन लैंग्वेज में कौन सा वर्ड है? द वर्ड कैटामरन इज़ डिराइव फ्रॉम तमिल वर्ड कटुमरन। हैव यू हर्ड एनी बोट्समैन सॉन्ग? वट काइंड ऑफ इमोशन डू यू यूजली एक्सप्रेस? तो ये बोटमैन सॉन्ग होते हैं जब जो नौका चलाने वाला है, नाविक जिसको बोलते हैं, तो वो गाना गा के एक्सप्रेस करता है लव और नॉस्टैल्जिया। It revolves around the longing to meet a loved one and may also express their love for the sea.